तो कल भाई ने दादी से ऐसा सवाल किया जिससे दादी ने भाई की चप्पलों से कुटाई कर दी। हुआ यूँ कि भाई को नींद नहीं आ रही होती है तो वो मुझे उठाता और कहता है चल बहन दादी के पास, मुझे नींद नहीं आ रही है। तो मैं उसके साथ दादी के पास गई। भाई दादी के पास कुछ देर बैठा और दादी से सवाल करता है कि दादी क्या हम लोग हमेशा 6 लोग ही रहेंगे, आप, मम्मी, पापा, बहन, मैं और हमारी बिल्ली। तो दादी कहती है नहीं, कल घर में डॉग भी आ रही है तो हम 7 हो जाएंगे। तो भाई कहता है पर दादी डॉग तो बिल्ली को खा जाएगी, तो फिर हम 6 हो जाएंगे। तो दादी कहती है कि तुम्हारी शादी हो जाएगी तो फिर हम 7 हो जाएंगे। तो भाई कहता है फिर बहन की भी तो शादी हो जाएगी तो फिर हम 6 हो जाएंगे। तो भाई कहता है अरे दादी फिर आप तो मर जाओगी तो फिर हम 6 हो जाएंगे। ये सुनते के साथ दादी भाई की चप्पलों से कुटाई कर देती है।